Civil Department, Training and Placement Officer of S.N. Patel Institute, welcome you all. Nowadays, AICT, GQ, and all academic world doing so much activities for students, and alumni talk is a one of the part of it. First, for the requirement of AICT and to do needful to our students by connecting them with our alumni, we, S.N. Patel Institute of Technology and Research Center, with the Electrical Department, organized alumni talk for our Electrical Department students with the great support and help of the Tejas Mistry sir. So before we starting our alumni talk with our distinguished alumni Hardik, so at first I will request our principal Dr. Piyush Jain sir to say few words about our institute and say little glimpse of our glory service. Good morning to all of you. Myself Dr. Piyush Jain, and a nice program conducted by Training and Placement Department. Really, it is a pleasure to be associated with our alumni. This institute, as you know, established in 2008, and in 12 years, lot of achievements, lot of hard work paid off by the faculty members. And we are very pleased that our pass out students are placed at the very suitable and appropriate positions. So that is our pleasure, that is our fruits which we are getting now. In these 12 years, it is a pleasure to inform to our alumni and all the members, students, that this institute secured 15 gold medals at the GTU level in various branches. And right now, the 15th gold medal is achieved by the international student. So that is really a pleasure that at the Gujarat level, regional level, our students are getting top rank as well as gold medals in the convocation programs. In 2008, it was very difficult. Even if our old faculty members, they remember, it was so difficult to even have the faculty members with the master's degree, but now the time radically changing, and I inform to all of you that this institute is well established with the faculty members, and more than 30 faculty members are now either doctorate or pursuing PhD program either from IITs or NITs. One more feather which I would like to share to you, that two faculty members are postdoctorate. One completed the postdoctorate from France, and another one completed the postdoctorate from South Korea. Instead of these faculty members, our infrastructures and the instruments are well sophisticated. In Civil Department and Chemical Department, labs are accredited. And consultancy work, as the name of the institute is suffixed with the research center. So in these two departments, the labs are accredited, and a lot of consultancy work is going on. These consultancy work also helpful to the students, as the theoretical informations are totally live with the view of the practical applications. And all these factors and all this hard work which is used to be done by the faculty members paid off. And I would like to inform one more information. As you know, that this is the time when engineering is not so attractive as it was 10 years back, but this institute is totally exceptional case, totally unaffected case. 2019-2020, we are getting more than 700 admissions in the PG courses, first year and D2D, which shows that our team is strong. We pay attention on the students, and we do hard work even in the placement sector, and we are totally determined to work more and more hard work in the sector of the placement. Thank you very much, and I again congratulate to Training and Placement team to organize such programs. And not only to organize such programs once or twice, but regularly and in the consistent manner organizing such programs. Thank you very much. Thank you so much, sir. Thank you so much for such a nice word.
and our our alumni also feeling great by seeing the achievement of our institute as he passed, and lots of change in our institute. So yes, Mr. Hardik is also happy for that. Sir, thank you so much for your nice speech. Now I will request Professor Tejas Mistry sir, the training and placement coordinator of electrical department, to give brief introduction of our speaker and start the session. Thank you, madam. Okay, thank you, ma'am. Good morning to our eminent speaker, Mr. Hardik Parmar, Dr. Piyush Jain sir, Dr. Damayanti madam, and dear students. I am Tejas Mistry, working as an assistant professor and in electrical engineering department and TNT member of SNPARC Umbra College. It's a pleasure to introduce our today's eminent speaker, Mr. Hardik Parmar, our alumni 2017 pass out student and working as a junior manager in Tata Steel BSNL since last 4 years at Khopali, Pune, Maharashtra. Our institute feel very proud to see over here as a speaker to alumni talk on recent trade challenges and opportunities in electrical market. So I would like to hand over our session to Mr. Hardik Parmar for the alumni talk. So request to Mr. Hardik Parmar, move ahead. Okay, Hardik, continue our session. Okay, sir. Okay. First of all, I would like to say good morning to all of you guys. First of all, I would like to say thank to Mr. Piyush Jain sir, Damayanti madam, and Mr. Tejas sir to give me such a nice opportunity, to give me a chance that I will share my knowledge to my juniors. So first I will start that what kind of challenges and what kind of problem that I have faced after completing my graduation. So I made this session step by step. So before starting this session, I would like to just brief description of my. Okay, so I am Hardik Parmar, as you all of you know from the banners. So I started my engineering in 2013. And after graduating, I get a placement in Tata Steel BSL as a GET. And I working in a probation period. That is one year, all company gives a probation period. So after completing my probation period, what they do, they just take my skills. And for my skills, they just promoted me as a junior manager. So I am looking forward of all the electrical equipments, PLC, SCADA, and troubleshooting. So this is my job responsibility as a junior manager. Okay. So main abhi topic ko aage badhane se pehle ye bolna chahta hu, why we are here together. Okay. So aap mein se koi bata sakte ho ki hum log aaj idhar kyun hai? Anyone of us? Like I see that there are so many people here. Okay. So anyone can raise the question. So main ye batana chahta hu ke along with your engineering, you must do some additional activities. Like matlab college ke career ke sath aapko first PLC is a very most important things in industrial application, SCADA, and then after advanced Excel. You must have some basics knowledge about this before your third year and fourth year. Okay, so मैंने ये face किया है challenge के industry में जाने के बाद I am totally zero. I don't have any kind of knowledge of PLC, SCADAs and all. So वहां पे मैंने ये सब चैलेंजेस फेस किया है. तो बेटर है कि वो पहले से आप लोग अलोंग विथ योर ग्रेजुएशन आप ये सब करना चाहिए कि पीएलसी सीख लो, स्काडा सीख लो. देर आर सो मेनी इंस्टीट्यूट दैट टीचेस यू पीएलसी एंड लाइक इन सूरत देर आर एनटीपीसी दैट टीच यू ट्रेनिंग रिगार्डिंग पीएलसी. And in Pune there are Phonics Institute that teaches you also PLC,
SCADA and SEP. And okay, so अभी मुझे आप लोग के से थोड़ा ये जानना है कि थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में आप लोग क्या क्या चैलेंजेस फेस कर रहे हो, मतलब आपको आगे क्या करना है वो आप लोग बता सकते हो? Yes, students, please reply. Yes, Soham. You have to feel free to talk with me. Yes, Soham, please go ahead. मतलब थर्ड ईयर में, ओके सोहम तू थर्ड ईयर में है, आई थिंक थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर? आई जस्ट हेलो इज गोइंग टू पास आउट, गोइंग टू पास आउट. यस यस ओके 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 आई जस्ट पास ओके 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 तो एनीवन सेल्फ फ्रॉम थर्ड ईयर एंड फोर्थ ईयर गाइस? Hello, Hardik. Yes, ma'am. We really delighted to have you. That actually, this is your junior, so you know them well, right? So, what we request you, please you share your bitter part of your life regarding such things, right? And positive. Because many students, what they expect, by engineering kiya hai, so we should get that much package, that much facility. Okay. So they are having some dreams. So come them to reality. Then they will open up to you, right? Okay. So after being a graduation, there are two opportunities. Like someone goes in government sector and some goes in private sector, but I have give you advice, if you have a creative mind, so just go into industrial life. Okay, matlab government sector or private sector mein kya difference hai? So first, as you all know that salary basis pe main bata deta hu, government has a fixed salary package on a particular scale, but प्राइवेट सेक्टर में कोई स्किल डिफाइन नहीं रहता है. यू मस्ट हैव ऑल यू डिपेंड ऑन योर स्किल्स एंड क्रिएटिविटी, उसके ऊपर पूरा डिपेंड है. और दूसरा ये कि गवर्नमेंट सेक्टर में वर्किंग कल्चर पर्टिकुलर टाइम बेस पे होता है, आवर्स टू आवर्स काम होता है. इंडस्ट्रियल सेक्टर में यू डोंट हैव सम बॉस बोलेगा कि आपको रुकना है, तो यू शुड हैव टू स्टे देयर. गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसा नहीं है कि आपको वहां रुकना ही, आपको आपका जो रनिंग आवर्स है उसमें आप काम कर सकते हो, बस दैट्स इट. एंड गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब एफर्ट, जॉब सिक्योरिटी, और प्राइवेट सेक्टर में जॉब सिक्योरिटी एज आई कंपेयर सेम है, कोई ऐसा नहीं. हाँ, इफ यू हैव अ कंपनी पेरोल देन यू डोंट हैव टेक एनी काइंड ऑफ वरी अबाउट इट कि आपको कंपनी निकाल देगी, ये है वो है. एंड प्राइवेट सेक्टर इसी के ऊपर डिपेंड है, मार्केटिंग में कैसे वो परफॉर्म कर रही है, बस उसके ऊपर प्राइवेट सेक्टर पूरा डिपेंड है. इफ यू हैव अ स्किल देन मोर प्रोडक्टिविटी एंड मोर मार्केटिंग वैल्यू, देन यू शुड गिव अ मोर इंसेंटिव. ओके, सो पहले ये बताना चाहता हूँ कि कंपनी पैकेज कैसे देती है. सो मान लो कि आप डीईटी हो, तो यू मस्ट हैव एटलीस्ट सिलेक्टेड डीईटी पोस्ट. ओके, अगर आप लोग बी बीटेक करके आए हो तो जीईटी पोस्ट सिलेक्ट करिए, और अगर आप एमई करके आए हो, एमई एमटेक, तो यू शुड हैव मैनेजमेंट ट्रेनी पोस्ट इन ऑल द कंपनीज. तो कंपनी में पेरोल पे जाना चाहिए, नहीं के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जाना चाहिए. कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे कभी भी एंटर मत होना. ओके, एंड जॉब अपॉर्चुनिटी तो मैं बोल सकता हूँ कि थोड़ा कम है, बट वो कब क्रिएट होगी? जब वहां के वैकेंट प्लेस खाली होगी तब आपकी जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है. और दूसरा मैं ये बताना चाहता हूँ कि फ्रेशर्स के लिए सबसे बेस्ट क्या है कि कोई भी इंडस्ट्री में एंटर होना, यू मस्ट हैव अ वेरी स्किलफुल एंड क्रिएटिव रिज्यूम. सो फर्स्ट, रिज्यूम कैसे बनाना है? ओके, तो रिज्यूम बनाने से पहले आपका, आपके पास तो जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी है नहीं, तो रिज्यूम में जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगा नहीं. ओनली रिज्यूम कैसे सिलेक्ट होगा? ओनली ऑन द बेसिस ऑफ योर एकेडमिकल प्रोजेक्ट. ओके,
देन यू हैव टू राइट सम स्किल. स्किल में क्या लिखना है? तो स्किल में आपको ये नहीं लिखना है यू डू नॉट राइट एनीथिंग दैट यू डोंट नो. ओके, यू जस्ट राइट द थिंग्स दैट यू डोंट नो अबाउट इट. तो एक एग्जांपल लेता हूं कि स्किल में कैसा लिखिए. तो इंटरव्यूअर उसके रिगार्डिंग ही क्वेश्चन आंसरिंग करेगा. जैसे कि मान लो मैं स्किल में लिखता हूं आई हैव हैविंग अ नॉलेज ऑफ पीएलसी. मैंने क्या लिखा? आई एम हैविंग अ नॉलेज ऑफ पीएलसी. तो इंटरव्यू को क्या पता लगे? ये पीएलसी के बारे में सब जानता है और वो मेरे को पीएलसी में इतना डीपली पूछेगा तो वहां से मैं नहीं बता पाऊंगा. तो सिर्फ एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर लिखना है दैट आई एम हैविंग अ नॉलेज ऑफ पीएलसी पर व्हाट S7400, S7300 एंड इन विच वेरीफाई कीजिए कि कॉन्सेप्ट उसमें आपको टारगेट सिलेक्ट करना है. दैट इनपुट आउटपुट है तो इनपुट आउटपुट आई एम हैविंग अ नॉलेज ऑफ इनपुट आउटपुट हार्ड वायरिंग दैट्स इट. तो वो सिर्फ हार्ड वायरिंग के रिलेटेड क्वेश्चन आंसरिंग करेगा नॉट अबाउट द प्रोग्रामिंग व्हिच काइंड ऑफ प्रोग्रामिंग इज यूज्ड. सो पहले रिज्यूम स्किल्स में ऐसी चीज लिखो जो आपको आती हो और सिर्फ पॉइंट वाइज लिखना है. जैसे कि ट्रांसफॉर्मर तो ट्रांसफॉर्मर नहीं लिखना है सिर्फ दैट यू हैव सम नॉलेज अबाउट टेस्टिंग ऑफ ट्रांसफॉर्मर. ओके, तो वो उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आंसरिंग करेगा. सो वहां पे आपके चांसेस ज्यादा है शॉर्ट लिस्टेड होने के. अभी इंटरव्यूअर भी सब जानता नहीं होगा. ओके, सो वो क्या करेगा? ये स्किल्स को देखेगा और उससे पहले आपका प्रोजेक्ट के बारे में वो आपको पूछेगा. ओके, सो प्रोजेक्ट के बारे में ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लोग ग्रुप में 5 लोग काम कर रहे हो तो उसमें से 2 लोग ही काम करेंगे बाकी के 3 ऐसे ही है. ओके, सो प्रोजेक्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन योर रिज्यूम. वो उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आंसर्स करेगा. हाँ, अगर आपने रिज्यूम में लिखा है यू मस्ट हैव सम डीप नॉलेज अबाउट द इंटरव्यू डोंट नो. ओके, तो इंटरव्यू आपको सिर्फ पूछ लेगा उसके बारे में सिर्फ पूछेगा उसके रिगार्डिंग और कुछ नहीं पूछने वाला है. तो और दूसरा चीज ये है कि अभी आप इंडस्ट्री में सर्च कैसे करना है, जॉब सर्च कैसे करना है. तो जॉब सर्च के लिए आपके पास सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है naukri.com. मैंने naukri.com से मेरा सिलेक्शन हुआ था. तो naukri.com पे सबसे बेस्ट ट्रिक है जो मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ, जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है. naukri.com में सबसे पहले रिज्यूम स्किलफुल होना चाहिए. रिज्यूम डालो और सबसे पहले आप क्राइटेरिया डिसाइड करो कि आपको कौन से इंडस्ट्रियल सेक्टर में जाना है. देयर आर सो मेनी इंडस्ट्रियल सेक्टर. स्टील सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है, टायर्स कंपनी है, पेट्रोकेमिकल्स है, बहुत सारी इंडस्ट्री है. उसके रिक्वायरमेंट देखो क्या क्या है. फिर आपको इंडस्ट्रियल सेक्टर में कौन सा फील्ड सिलेक्ट करना है. तो देयर आर सो मेनी फील्ड्स इन इंडस्ट्री लाइक मेंटेनेंस, प्रोडक्शन, ऑपरेशन, पीपीसी, मार्केटिंग, सेफ्टी. देयर आर सो मेनी डिपार्टमेंट्स. ओके, सो उसके रिगार्डिंग आप मान लो एक कंपनी सर्च करते हो दैट मैंने कंपनी सर्च किया ArcelorMittal. तो ArcelorMittal की मैं जॉब प्रोफाइल देखूंगा कि जॉब प्रोफाइल में व्हाट ही नीड, व्हाट ही रिक्वायर्ड. ओके, सो उसकी मैं उसके रिक्वायर्ड के हिसाब से मैं अपना रिज्यूम डालूंगा उसमें. उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैं रिज्यूम में वो चीज ऐड कर दूंगा. तो वहां से naukri.com क्या करेगा, जो प्रोफाइल मैच होगी वो कंपनी के अकॉर्डिंग होगी तभी आपको सिलेक्शन करेगा, अदरवाइज नो. तो ये एडिशनल चीज है जो आपको रिज्यूम में ऐड करनी चाहिए. कंपनी के रिगार्डिंग आपको रिज्यूम बनाना है. ओके, अभी मैं आई वुड लाइक टू नो सम और मैं ये बताना चाहता हूं कि इंडस्ट्री में यू मस्ट हैव सम बेसिक नॉलेज और प्रैक्टिकल. ओके, इंडस्ट्री में कोई थियोरिकल पूछता नहीं है. इंडस्ट्री में कोई ये पूछेगा नहीं हाउ टू स्टार्ट मोटर कैसे काम करता है. इंडस्ट्री में ये पूछेगा भाई तेरे को मोटर कैसे चलाना है. बस आपको एक मोटर दे देगा, अब आपके ऊपर एज ए इंजीनियर आपको कैसे चलानी है वो सब आपके ऊपर डिपेंड है. तो मैं आप लोगों से डिस्कस थोड़ा बहुत टेक्निकली करना चाहता हूँ स्टार डेटा स्टार्टर के ऊपर और MCC पैनल के ऊपर जो फ्रेशर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है व्हेन यू आर अप्लाइंग फॉर योर फ्रेशर इंटरव्यू. इंटरव्यूअर ये क्वेश्चन पूछने वाला है कि हाउ टू स्टार्ट मोटर विथ स्टार और डेटा, आपको कंट्रोलिंग आता है कि नहीं. सो एनी वन ऑफ यू, आई थिंक फोर्थ ईयर स्टूडेंट गेट आंसर.
Hello. Yes, anyone from final year? मतलब मैं सिर्फ जानना चाहता हूं कि आपको कहां दिक्कत आ रही है. कोई मुझे ये बता सकता है कि फोल्डिंग क्या है और इंचिंग क्या है? व्हाट इज फोल्डिंग एंड व्हाट इज इंचिंग? इंटरव्यूअर पहले ये पूछ लेगा आपको. ओके, प्लीज शेयर व्हाटएवर यू नो. एनी स्टूडेंट? एनी स्टूडेंट? यस शोहम, यू कैन आल्सो से द व्हाटएवर यू नो. Please, anyone. I think who is the topper of third year and fourth year? Yes, Tarshari Ashish. Ashish is there. Tarshari Ashish. Okay. So, एक काम करते हैं, पहले हम लोग पूरा टॉपिक क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन आंसरिंग करते हैं. तो अभी मैं ये बोलना चाहता हूं कि ठीक है, अभी आपको जॉब मिल गया. सो अभी वहां पे आपको चैलेंजेस क्या फेसिस होने वाली है वो मैं आपको अभी बताना चाहता हूं. तो अभी आप फ्रेशर हो, तो यू डोंट हैव एनी काइंड ऑफ नॉलेज अबाउट व्हाट इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस यूज. तो इंडस्ट्री में सारा चीज ओनली प्रैक्टिकल बेसिस पे होती है. ओके, इंडस्ट्री में जब पहली बार इंडस्ट्री में एंटर हुआ था, आई एम टोटली जीरो. और इंडस्ट्री मैं तो सोचता हूं पहले आप लोग को ये नहीं दिखना है कि कितना सैलरी पैकेज है आपका, बिकॉज जो आप जो काम करने वाला हो फर्स्ट ईयर में वन ईयर, वो आपका प्रोबेशन पीरियड है. और वो कंपनी आपको सारा चीज सिखाने का पैसा दे रही है. जो आप लोग मान लो कोई चीज सीखना है, आप वो चीज सीखने का आप लोग पैसा दे रहे हो, यहाँ कंपनी आपको पैसा दे रही है वो चीज सीखने का. सो पहले ये नहीं देखना चाहिए कि आपका सैलरी पैकेज कितना है. ओके, कोई भी सैलरी पैकेज जो मिनिमम हो, हर कंपनी का मिनिमम सैलरी पैकेज होता है फॉर जीईटी 4.5 लाख. ओके, एंड फॉर डिप्लोमा होल्डर जीईटी 3.5 लाख. सो जैसे मिले वैसे आप एंटर हो जाओ. ओके, देन आफ्टर मैंने वहां पे बहुत सारे चैलेंजेस फेस किए. सो पहला चैलेंज ये फेस किया था कि मैंने एक तो पीएलसी का स्टडी नहीं किया था, पीएलसी के बारे में कुछ नहीं जानता था, नॉट अबाउट स्काला टू मच ऑफ नॉलेज. ओके, सो वहां पे मेरे को दिक्कत आई थी. सो व्हाट आई हैव टू डू, मैं एक्चुअली कंपनी ट्रेनिंग देती है बट वहां पे कुछ अंडरस्टैंडिंग होता नहीं है, बिकॉज हम लोग ये सब सीख के आते नहीं है कि स्टार्टर्स कैसे यूज करती है. इंडस्ट्रियल स्टार्टर्स एकदम कंट्रोल लॉजिक के ऊपर यूज करती है, और वो हम लोग को सिखाया नहीं जाता है एज इन जीटीयू. ओके, सो वहां पे थोड़ी दिक्कत आती है, बिकॉज हम लोग मान लो एक मोटर है, हमें स्टार डेटा बनाना है. सो यहाँ पे फील्ड में लिखा रहता है कि हम लोग सीख के आते हैं कि U1V1 W1V1, तो ऐसी बाइंडिंग होती है. हाँ, बाइंडिंग ऐसी होती है, बट वहां पे नेम प्लेट अगर नहीं होगी तो कंफ्यूजन हो जाएगा. और वहां पे फिर से कभी 6 वायर भी आते हैं, कभी 3 वायर भी आते हैं, तो कैसे कनेक्ट करना है वो आपको सीखना पड़ता है उधर ही जाके. और वहां पे आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग रिगार्डिंग सब पूछते हैं, जैसे कि मान लो कोई ब्रेकडाउन आ गया मोटर रिलेटेड, तो वो हम लोग को 10 दिन देते हैं वो ब्रेकडाउन को प्रॉपरली आइडेंटिफाई करने के लिए. तो वहां पे अपना स्किल डेवलप होती है, इंडस्ट्रियल लाइफ में अपनी स्किल डेवलप होती है, हर दिन कुछ नया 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 सीखना मिलता है. तो हम लोग उसके ऊपर स्टडीज करते हैं कि मोटर क्यों गर्म हुआ, मोटर क्यों स्टार्ट नहीं हो रहा है. वहां ये नहीं पूछेगा कि मोटर कैसे चलता है. ओके, और दूसरा मैं ये बताना चाहता हूँ कि पीएलसी वहां पे इंपॉर्टेंट है. और अभी मॉडर्न लाइफ में वहां पे सीमेंस S7 400, S7 300, एंड अभी लेटेस्ट आया है S7 1200. एंड वो लोग सॉफ्टवेयर यूज करते हैं सिमेटिक मैनेजर 5.2. एंड मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्री और बड़ी जो है तो वो एबीबी का ब्रांड यूज करते हैं. एबीबी थोड़ा चीप रहता है इसीलिए. एंड सीमेंस की ड्राइव्स होती है, स्नाइडर होता है, और फ्यूजी फ्रेनिक मेका. तो ये ड्राइव के बारे में भी आपको पता होना चाहिए.
तो मेरा कहना इतना ही है कि आप लोग जो अपना एक्टिविटीज है, जो आपके इंजीनियरिंग लाइफ है, उसके पहले आप लोग एटलीस्ट पीएलसी के बारे में जान ले, और वो भी S7300, S7400, ABB, 800 XM और जो सॉफ्टवेयर वो लोग यूज करते हैं, सीमेंट्स के लिए सॉफ्टवेयर है सीमेंट के लिए सॉफ्टवेयर है सीमेटिक मैनेजर 5.2, और स्काडा के लिए वो लोग यूज करते हैं विनसीसी XC7। ओके, तो ये सॉफ्टवेयर के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, बिकॉज एज ए इंजीनियर वो लोग आपको बोलेंगे जब टैगिंग करना होगा तो आप कैसे कर पाएंगे, तो यू शुड हैव सम एटलीस्ट बेसिक नॉलेज ऑफ इट। और एबीबी में अभी रिसेंट ट्रेंड चल रहा है पीएलसी कंट्रोलर 800M, एंड वो लोग सॉफ्टवेयर यूज करते हैं कॉम्पैक्ट बिल्डर, और ड्राइव्स अभी रिसेंटली चल रही है एसी ड्राइव्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो माइक्रोमास्टर 440, फ्रूजिक फैनिक मेगा और ओएम, एंड रिसेंटली जो चल रहा है, जो अभी लेटेस्ट है, वो है सिमेटिक सिनामिक्स G120। और मेरे को इंडस्ट्रियल लाइफ में थोड़ा ट्रबल हुआ था फॉर 1 ईयर, तो मैंने एडवाइस लिया था मेरे HOD से, और मेरी लाइफ में सबसे बेस्ट पार्ट वहां पे आया था कि जनक सर जो मेरे ग्रुप गाइड थे, उन्होंने मतलब उनमें मैंने बहुत सारी चीजें ऑब्जर्व की है, उनसे मैं बहुत कुछ सीखा हूं। जैसे जनक सर का माइंड क्रिएटिव है और उनका माइंड कंट्रोल लॉजिक के ऊपर बहुत स्ट्रांग है, तो उन्होंने मेरे को वहां पे कंट्रोल लॉजिक सिखाया था। हाँ, वो थोड़ा स्ट्रिक्ट है, उन्होंने मेरे को बहुत उनसे मैं बहुत कुछ गेन किया हूं। जैसे कि पहले मुझे जनक सर ने पहले जो मैं शेयर करना चाहता हूँ, जो मेरा प्रोजेक्ट था स्मार्ट वाटर लेवल कंट्रोल, तो जनक सर ने ऐसा नहीं था कि पर्टिकुलर एक एक्टिविटी पे ही हमको काम करवाया है, जनक सर धीरे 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 हमको प्रोजेक्ट में लेते गए, हम लोग काम करते गए। पहले सिंपल प्रोजेक्ट बनाया, फिर जनक सर ने थोड़ा क्रिएटिविटी ऐड किया अंदर कि उसको ऐसे बना सकते हैं, फिर हम लोग उसको ले गए थोड़ा बहुत ऑटोमेशन साइड के ऊपर, सो वहां से थोड़ा बहुत मेरे को हेल्प हुआ है, मेरा जो इंटरव्यू सिलेक्ट हुआ था उसमें मेरे को हेल्प हुआ है। हाँ, मेरा वहां पे सबसे बेस्ट पार्ट ये रहा था कि इंटरव्यूअर ने मेरे को एक क्वेश्चन पूछा था जो इंटरव्यूअर खुद नहीं जानता था, वो थी कि एक्सप्रेस पीसीबी जो हम लोग बनाते थे, जो मैं बनाता था, खुद बनाता था, और जो मेरे को सिखाया था जनक सर ने, जो कोई नहीं सिखा पाया था उधर, हम लोग एक्सप्रेस पीसीबी को डिजाइन करते थे, पीसीबी को डिजाइन करते थे हम लोग, तो वो एक बेस्ट अचीवमेंट था मेरे लिए। और सो आई एम थैंकफुल टू जनक सर कि उन्होंने मेरे को ये सिखाया, तो उससे आगे मैं बढ़ा उधर। और हाँ, इंडस्ट्री में और चैलेंजेस आपको ये आ सकती है कि आपको बहुत वहां पे कोई कुछ सिखाएगा नहीं, बस कंपनी सिर्फ ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगी। ओके, तो आपको जो ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है वहां आपको सारा चीज सिखाया जाएगा, सो वहां पे आपको जो 1 ईयर का प्रोबेशन पीरियड है उसमें आपको ये नहीं सोचना है कि यार चिल मारना है, ये करना है, वहां पे आपको सीरियसली होना पड़ेगा। ओके, सो अभी क्वेश्चन आंसरिंग करें, कोई कुछ पूछना चाहता है? कि आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, फोर्थ ईयर एंड थर्ड ईयर स्टूडेंट, बिकॉज दिस सेमिनार इज कंडक्टेड फॉर यू गाइस। हेलो सर। हाँ, यस। एम आई ऑडिबल? स्तुति ने, यस यस यस। या टेल मी, iPhone थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर? सुतीनाथ, फोर्थ ईयर। ओके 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 सर, आपने ऐसा कहा कि आप GET के थ्रू गए, yes. तो सर उसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन देंगे आप कि वो ईयर में कब कंडक्ट होता है और उसकी कैसे प्रिपरेशन करने की? यस यस यस, ओके ओके ओके, सॉरी मैं थोड़ा ये भूल गया था। हाँ, ये बताना चाहता हूँ कि
इंडस्ट्रियल दो टाइप की होती है, रनिंग एंड प्रोजेक्ट इंडस्ट्री. ओके, सो रनिंग इंडस्ट्री में इंडस्ट्रियल की रिक्वायरमेंट कैसी होती है, एक्सपीरियंस वाले को लेते हैं इन रनिंग प्लांट, और हर कंपनी अपने मार्केटिंग स्ट्रेटेजी देख के हर एक नया प्लांट डालती है. तो अपने को प्रोजेक्ट वर्क में जाना है. ओके, तो ऐसे इंडस्ट्री सिलेक्ट करो जो अभी रिसेंटली प्रोजेक्ट डाल रही हो. तो Naukri.com पे आपको प्रोजेक्ट इंडस्ट्री सर्च करनी है. जैसे टाटा स्टील है, अभी मैं आपको इंडस्ट्रियल एस्टेट के बारे में बताता हूँ. अपने यहाँ पे दहेज है, दहेज एक इंडस्ट्रियल एस्टेट है, वहां पे बहुत सारी कंपनियां है. सेकंड वन इज हजीरा, हजीरा में भी बहुत सारी इंडस्ट्री. एंड थर्ड वन खोपोली, खोपोली में एटलीस्ट बहुत सारी इंडस्ट्री है. और अभी रिसेंटली मैं बता देता हूँ जेएसडब्ल्यू डोलवी आई थिंक इन अगस्त में जेएसडब्ल्यू डोलवी में प्लांट डल रहा है, कोल्ड रोलिंग मिल, टैंडम कोल्ड रोलिंग मिल. सो वहां पे आप लोग अप्लाई करिए जेएसडब्ल्यू डोलवी में. ओके, और अभी ये जेएसडब्ल्यू डोलवी क्योंकि मैं देखा हूँ, क्योंकि इंडस्ट्री में बातचीत चलती रहती है तो मेरे को पता है, तो मैं ये शेयर करना चाहता हूँ. जेएसडब्ल्यू डोलवी प्लांट में आप लोग अपना रिज्यूम अपलोड करिए. और इन नेपाल अगर कोई जाता है तो नेपाल में एक जगदम्बा स्टील है, वो भी अभी रिसेंटली दो प्लांट डालने वाली है, तो दे रिक्वायर फ्रेशर इंजीनियर. सर थैंक यू. और सर आपने कहा Naukri.com अच्छा है, तो Naukri.com या लिंक्डइन प्रोफेशनली कौन सा बेटर है? Naukri.com. और Naukri.com पे मैं सिंपल ये बताया हूँ आपको कि अगर आप फ्रेशर हो तो अभी आप बताएं आप कैसे Naukri.com पे अप्लाई करेंगे, फिर मैं बताता हूँ. सो पहले रेज्यूम बना के मेरे को जिस फील्ड में इंटरेस्ट है वो रेज्यूम में. ओके ओके, तो आपको कौन सी फील्ड में इंटरेस्ट है? हेलो सर, टेक्निकली क्योंकि हमने प्रैक्टिकल स्किल्स उतना ज्यादा जीटीयू में, आपने जैसा कहा पीएलसी स्काडा, तो हाँ तो सर कैरी ऑन क्या? हेलो सर. यस यस यस, टेल मी टेल मी. सर मैं ये कह रही थी कि आपने कहा पीएलसी स्काडा सही होता है, लेकिन सर वो हमें एक्स्ट्रा सीखना पड़ता है, एडिशनल. वो कॉलेज से हमें कोई प्रैक्टिकल स्किल्स नहीं मिलते. नो, तो मैं आपको दो साइड बता, हाँ तो आपको देयर आर सो मेनी साइड्स ना, अभी मैं आपको एक साइड बता देता हूँ, रियल पेयर्स. रियल पेयर्स करके एक ऑनलाइन कोर्सेस है जो आपको ओनली सीमेंट के बारे में, सीमेंट वो कोर्स आई थिंक योर वॉइस इज नॉट क्लियर. मतलब हेलो हार्दिक, वॉइस कट भाई. क्लियर हार्दिक? नेटवर्क इश्यू हार्दिक. Sir, audible? Yes, yes, audible. Hello. Yes, audible. Hello. Yes, how? Hello, am I audible? Okay. So, हाँ. तो मैं कुछ सीखा नहीं था, but मैं यही advice देना चाहता हूँ कि मैं वो सब सारी चीज़ अभी online से सीख रहा हूँ. तो रियल पेयर्स से मैंने बहुत सारे वीडियोस पढ़े. रियल पेयर्स ऐसा है जो इंडस्ट्रियल जो वहां का जो ट्रेनर्स है दे आर फ्रॉम कैनेडा साइड, तो वहां से इंडस्ट्री में क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है, कैसे प्रोग्राम्स लैडर में बनाते हैं. हाँ, पीएलसी में काम करने से पहले यू मस्ट हैव सम नॉलेज अबाउट लैडर लॉजिक. वो लोग लैडर लॉजिक पे काम करते हैं तो वो लोग लैडर लॉजिक सिखाते हैं. बाकी कोई इंस्टीट्यूट आपको लैडर लॉजिक ये सब नहीं सिखाएगी. जब इनपुट कैसे कनेक्ट करना है, आउटपुट कैसे कनेक्ट करना है थ्रू हार्ड वायरिंग, दैट्स इट. ओवर वो वहां पे वो लिमिटेशन कर देते. सो ऐसे इंस्टीट्यूट मत ढूंढो. तो मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ, यूट्यूब पे गोपाल कृष्णा करके एक है जो आपको पीएलसी के बारे में बताते हैं विद सम प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल करके बताते और प्रोग्राम में कैसे उसको लेना है. और ये एक है, और आपको दो मैं आपको साइड बताया हूँ, रियल पेयर्स और एक इंस्ट्रूमेंट
टेसन टूल्स करके एक साइट है, वो दोनों साइट से आप स्टडी कर सकते हो, जो मैं अभी रिसेंटली कर रहा हूँ। मेरा ऑनलाइन कोर्स अभी भी परचेस वाला है, रियल पेयर्स बहुत हेल्प करने वाला है। रियल पेयर्स वो डेली नया नया उसमें टॉपिक वाइज है, मतलब आपको वहां पे कैसे करना है कि एक तो पहले हार्ड वायरिंग इंपॉर्टेंट होती है, पीएलसी में हार्ड वायरिंग इंपॉर्टेंट होती है, तो वो लोग पहले हार्ड वायरिंग सिखाते हैं। आपको प्रोग्रामिंग में ज्यादा इंटरेस्ट है तो प्रोग्रामिंग में अलग कोर्स है, आपको सॉफ्टवेयर में सीखना है तो सॉफ्टवेयर सिखाती है, तो अकॉर्डिंग टू योर एप्लीकेशन यू सिलेक्ट द कोर्स। ओके, तो आपने वहां पे पहले तो ये गलती कर दिया कि आपको पता नहीं है कि आपको कहाँ जाना है। तो मैंने ये बताया कि मेंटेनेंस स्किल में जाओ, मेंटेनेंस पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है। ओके ओके सर, हार्दिक इट इज बेटर इफ यू आर प्रोवाइडिंग द इंफॉर्मेशन इन चैट बॉक्स दैट व्हिच साइट इज देयर एंड व्हिच आर द यूट्यूब लिंक एंड एटसेट्रा। सर मैं अभी तो सब लिख के नहीं रखा, बट मैं एक सेशन में आपको हैंड ओवर कर दूंगा, आप उनको कर देंगे क्या सर? ओके ओके, मैं सारा जो और मैं इतना भी बता दूंगा, अभी रिसेंटली कौन कौन कंपनियां में ये आने वाले हैं, प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं, तो उनको हेल्प रहेगा अप्लाई करने के लिए। और मैं दो तीन मेरे कॉन्टेक्ट दे दूंगा जो एचआर में है, तो उसके थ्रू भी अभी टाटा में एक्चुअली सितंबर में वो लोग एक नया प्लान डालने का सोच रहे हैं सितंबर में, तो उसके रिगार्डिंग वहां पे अपॉर्चुनिटी वो लोग डिप्लोमा फर्स्ट डिप्लोमा को हायर करने वाले हैं, तो यू शुड अप्लाई, भले वो जीटी है वो अप्लाई कर सकते हैं। ओके ओके ओके, तो ये सारा चीज मैं आपको बाद में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सर पूरा चीज, तो आप शेयर और मेरा कॉन्टेक्ट नंबर मैं शेयर कर दूंगा, तो आप लोग बात कर सकते हो मेरे साथ। ओके देन अभी आपने ठीक है, आपने टेक्निकल बेसिस आपको जाना है, फिर आप क्या करेंगे? हेलो यस सर। हाँ, आपको अभी इतना क्लियर हो गया कि आपको कैसे करना है? तो पहले आपको स्ट्रीम डिसाइड करनी है, कौन सी स्ट्रीम में जाना है। तो स्ट्रीम है इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में आप जा सकते हो। ओके, यहाँ लड़कियां अपन काम करती है, लड़कियां भी पीएलसी पे काम करती है, यहाँ पे ड्राइव चला सकती है, लड़कियां ड्राइव चलाती है, लड़कियां हार्ड वायरिंग करती है, सब करती है यहाँ लड़कियां। यस सर, आई नो दैट। ओके और मैं ये बताना चाहता हूं कि बहुत सारी एक स्टील प्लांट, मैं ऐसा बोलूं तो स्टील प्लांट सिलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि स्टील प्लांट में इंजीनियर का रोल जो रहता है वो वास्ट एरिया में रहता है, जैसे आप पर्टिकुलर लिमिटेशंस नहीं रहती है, बाकी सारे प्लांटों में एक लिमिटेशंस रहता है, पीएलसी इंजीनियर अलग होता है, मेंटेनेंस इंजीनियर अलग होता है, ब्रेकडाउन इंजीनियर अलग होते हैं, और सीएमडी डिपार्टमेंट अलग होता है। स्टील डिपार्टमेंट में सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका ही है, आपको ही पीएलसी देखना है, आपको ही इंस्ट्रूमेंटेशन देखना है, सारा चीज आपको ही देखना है, तो वहां पे आपका ग्रोथ ज्यादा है एज कम्पेयर टू अदर फील्ड। ओके पर सर, अभी जैसे आईटी डिपार्टमेंट का और आईटी सीएस का स्कोप बहुत ज्यादा बढ़ गया है, तो आईटी में आईटी में मैं आपको बता देना चाहता हूँ, SAP is very important things in industrial application. सारी industrial companies SAP चलाती है और SAP में वो लोग SAP engineers hire करते हैं, तो आप SAP का कोर्स भी सीख सकते हो। पुणे में Phoenix करके institute है जो only SAP सिखाती है। SAP क्या चीज है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको technical field में इतना interest नहीं है तो SAP के through आप industry में जा सकते हो, क्योंकि SAP के through सारा ब्रेकडाउन हैंडल होता है, सेफ के थ्रू सारा मेंटेनेंस करवाते हैं, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, प्रोडक्टिव मेंटेनेंस, टाइम बेस्ड मेंटेनेंस, सारा चीज सेफ के थ्रू है, इवन स्पैम मैनेजमेंट भी सेफ के थ्रू होता है। आप सेफ के थ्रू ही देखेंगे कि कौन कौन सी चीज आपको चाहिए। अभी ब्रेकडाउन आ गया, ठीक है, तो मैं ब्रेकडाउन आ गया तो मेरा एज ए इंजीनियर मेरा क्या थिंकिंग है, पहले तो स्पैर मैनेज करना, तो स्पैर मैनेज करना आपको आना चाहिए, ठीक है। आपका काम ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये देखना है वो देखना है, तो आप सेप के थ्रू स्पेयर देखेंगे पहले, तो अगर वो आपको आता नहीं है तो आप इंस्ट्रूमेंट नहीं मंगा पाएंगे, तो सेप इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, सेप सीख लीजिए अगर आपको टेक्निकल फील्ड में जाना नहीं है। ओके फिर आप क्या करेंगे, आपने ये सिलेक्ट कर दिया, फिर क्या करेंगे naukri.com पे? सो फिर मेरी इंटरेस्ट से रिलेटेड जो जॉब वैकेंसीज है उसमें अप्लाई।
जॉब वैकेंसी पहले आप देखिए कि उसकी कंपनी की रिक्वायरमेंट क्या क्या है एज अ फ्रेशर। उसमें से हेलो सर आप रिपीट करेंगे सॉरी। मान लो कि अगर मैं एक इंटरव्यूअर हूँ, मेरा कंपनी है खुद का और मैं एक प्लान डाल रहा हूँ, तो मेरा रिक्वायरमेंट पहले तो अगर मैं फ्रेशर को ले रहा हूँ तो मेरा रिक्वायरमेंट पहले तो ये होना चाहिए, तो सेंसर के बारे में जानना होना चाहिए, सारे सेंसर के बारे में, जैसे प्रॉक्सी सेंसर है, लिमिट स्विच है, फिर एटलीस्ट उसको एमसीसी पैनल के बारे में नॉलेज होना चाहिए, स्टार डेटा स्टार्टर है, ये सब के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो मेरी रिक्वायरमेंट ऐसी होती है, तो मैं क्या करूंगा वो स्किल में डाल दूंगा कि मेरी जॉब रिक्वायरमेंट ऐसी है। तो मैं Naukri.com पे ऐसे इंटरव्यू में क्या डायरेक्ट स्किल डाल दूंगा, एमसीसी पैनल स्किल डाल दूंगा, नॉलेज ऑफ स्टार्टर, उसके अकॉर्डिंग अगर मेरे को एप्लीकेशन मैच हो गई तो रिज्यूम सिलेक्ट है आपका। अगर मैच नहीं हुई सो अप्लाई अनदर साइड अनदर वे। ओके और मींस तो आप ये Naukri.com पे कंपनी की जो रिक्वायरमेंट्स है हमें हमारे स्किल्स वो ही अकॉर्डिंग देखने के और डेवलप करने का। हाँ उसके अकॉर्डिंग ही आपको उसमें डालना है। और ऐसा नहीं है कि एक बार रिज्यूम डाल दिया तो वो छोड़ दिया Naukri.com वाला क्या देखता है, रिक्रूटर ऑलवेज ऑनलाइन रहते हैं। तो एटलीस्ट आप लोग, मैं तो अभी भी Naukri.com पे ही बैठता रहता हूँ। Naukri.com पे दिन में मैं हार्डली 3-4 घंटा स्पेंड करता हूँ और मैं रिज्यूम को बार बार चेंज करता रहता हूँ। According to the needs of company, right? Yes. Okay. और वहां पे आपको फिर पे स्केल नहीं देखना है। ओके इंडस्ट्री में पे स्केल पहले नहीं देखना है क्योंकि वो लोग कंपनी आपको हायर कर रही है वो पहले सिखाती है और वो सिखाने का पेमेंट दे रही है। ओके तो और रिज्यूम में सबसे मेन आपका प्रोजेक्ट होना चाहिए, तो प्रोजेक्ट के बारे में आपको फुल नॉलेज होना चाहिए क्योंकि वो आपको वही पूछने वाला इंटरव्यूअर। मेरे को तो इंटरव्यूअर ने वही पूछा था, मेरे को इंटरव्यू, मैं थोड़ा इंटरव्यू का शेयर करना चाहता हूँ। मेरे को इंटरव्यूअर ने हार्डली 4 क्वेश्चन पूछे थे, हार्डली 4 क्वेश्चन। पहले उसने मेरे को मेरे यस हार्डली 4 क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, मैंने रिज्यूम इतना स्किलफुल बनाया था तो मेरे को इतना पता था कि उतना ही चीज वो मेरे को पूछने वाला है, तो मेरे को वो सारी चीज पता थी। मैंने रिज्यूम में 5 चीज ही मेंशन किया था। पहले मेरी रिज्यूम की स्किल्स बता देता हूँ, मैंने क्या क्या ऐड किया था कि मैं पीसीबी एक्सप्रेस पीसीबी पे काम किया हूं, तो मैं पीसीबी बना सकता हूँ अकॉर्डिंग टू सर्किट। फिर मेरे को कंट्रोल के ऊपर डिमांड है, पूरा ग्रिप है, तो मैं कंट्रोल लॉजिक से स्टार डेल्टा, मैंने सिर्फ 3 ही स्टार्टर लिखे थे, नॉट और सारे सीखे नहीं थे, तो मैं सिर्फ 3 ही स्टार्टर लिखे थे, आर ड्यूअल स्टार डेल्टा एंड ड्यूअल स्टार्टर, ये मेरा 3rd स्किल था। 4th स्किल मैंने ये इंक्लूड किया था कि मैं थोड़ा बहुत उसमें PLC सीखा था, तो मैंने PLC के ओनली हार्ड वायरिंग, इनपुट एंड आउटपुट हार्ड वायरिंग एंड लिटिल बिट नॉलेज अबाउट ट्रांसफॉर्मर टेस्टिंग, तो उसने मेरे को उसके रिगार्डिंग ही क्वेश्चन आंसर्स किए थे, कोई फालतू के क्वेश्चन आंसर हुए नहीं थे। ओके सर, और सर व्हाट आर द बेसिक स्किल्स यू वांट अस टू हैव? व्हाट सॉरी सर, कोई बेसिक स्किल्स जो हमें चाहिए, लाइक ये सब तो ऐसे टेक्निकल और प्रॉपर हो गया, और कुछ? तो बेसिक स्किल्स में तो आपको यही इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस में तो यही सारी बेसिक चीज़ें, अगर आपको गवर्नमेंट में जाना है तो फिर आपको स्टडी करनी पड़ेगी फिर उसके लिए आपको, और वो थोड़ा टफ हो जाएगा क्योंकि गवर्नमेंट एग्जाम्स थोड़ी टफ रहती है, तो वो क्लियर हो ही नहीं हुई तो वहां पे दिक्कत आती है थोड़ी। बेसिक स्किल्स में तो यही है कि आपको मॉडल इंडस्ट्री जो है वो PLC पे ही काम करती है, फुल्ली ऑटोमेशन पे ही काम करती है वो। ओके सर, तो आपको ये थोड़ी स्किल तो होनी ही चाहिए, इसलिए बोल रहा हूँ ना कि PLC के वीडियोस थोड़े बहुत देख लो, कैसे सर्किट में इनपुट आउटपुट कनेक्ट करते हैं, कैसे एक मोटर स्टार डेटा मतलब स्टार्टर से चलती है, कैसे एक मोटर। ओके सर,
एनीवन एल्स? अरे पूछो यार, बहुत सारे लोग हैं। हेलो हार्दिक, आई थिंक स्टूडेंट्स के तो क्वेश्चन का आई डोंट नो, बट आई एम फ्रॉम सिविल बैकग्राउंड, बट गो आई विल आस्क यू क्वेश्चन, राइट? यस यस मैम, कैन यू हियर मी प्रॉपर्ली? राइट, ओके। एक्चुअली हार्दिक मिस, व्हाट टिल डेट व्हाट आई से मैम, योर वॉइस इज ब्रेकेबल, ब्रेकेबल, राइट? Hello. Hello. Can you hear me now? Yes. Yes. Hardik, maybe कुछ बच्चों के दिमाग में तो ये question होगा, but maybe because of shy or they are not coming because this is the recording, it will go live. But yes, I am having two questions. Hardik, you just as per your experience, no doubt I am professor and I have little bit idea, but as per your experience, you just discuss if I completed my BE from the reputed institute like S.N. Patel Institute College, okay, where students yes. are consistently achieving gold medal every year from the all degree colleges of whole Gujarat. Okay, Gujarat state is okay. There are lots of degree colleges in a private, in a government mode, and from all these government private colleges, our students are beating all the Gujarat students and they are achieving gold medals, right? So, somehow our students are getting like a less package, like 1.5 lakh or 1.25 in the beginning of career, okay. But the company is good, right? But students resume is very strong, but they are getting very low package. So, what you suggest? Student should go for that good reputed company, though there is a less package. ओके सो बट मैम, मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि सैलरी पैकेज नहीं दिखना चाहिए। कंपनी उन लोग को सैलरी पैकेज लर्निंग स्किल के लिए देती है, तो सैलरी पैकेज वहां नहीं दिखना चाहिए मैम। परफेक्टली, एंड अनदर क्वेश्चन, भले वो लोग ओके अगर वो लोग ने ओके गोल्ड मेडलिस्ट किया हुआ है, ठीक है, बट वहां पे कोई ये पूछने वाला नहीं है कि आपने गोल्ड मेडलिस्ट कैसे किया, वहां पे सिर्फ आपकी स्किल्स देखते हैं मैम। उन्होंने नहीं, इंटरव्यूअर ने, मैं लीगली बता रहा हूँ ना, इंटरव्यूअर ने मेरे को नहीं पूछा कि तू कौन सी इंस्टीट्यूट से आया है, मेरे कितने परसेंटेज आए थे। इवन उसने मेरे को ये भी नहीं पूछा है कि तेरा डिग्री कहाँ है, डिग्री दिखा, वो भी नहीं पूछा है। जस्ट उसने मेरा रिज्यूम उठाया और उसने रिज्यूम के अकॉर्डिंग वो क्वेश्चन आंसरिंग स्टार्ट किया है। right. हाँ, वो ये नहीं सोचेगा ये कितना पढ़ के आया है। अगर मान लो अगर इंटरव्यू में दो लोग बैठे हैं, एक गोल्ड मेडलिस्ट है और दूसरा थोड़ा सा समझ रहे हो ना कि उसके मार्क्स कम है, बट उसमें टेक्निकल स्किल्स होगी, तो वो वहां से उसको ही सिलेक्ट करेगा, नहीं कि गोल्ड मेडलिस्ट को। मैं लिटरली बता रहा हूँ, क्योंकि मैम यहाँ पे मैं टाटा स्टील में एनआईटी और आईआईटी के लोग आते हैं मैम, ऐसा एमईओ करके पर आते हैं, वो लोग को मैनेजमेंट ट्रेनिंग का पैकेज मिलता है, तो वो लोग आते हैं 5 लाख पैक के ऊपर, मिनिमम 5 लाख, तो वो लोग आके तुरंत आके हम लोग को पूछते हैं मैम, जो हम लोग जूनियर मैनेजर से, जब मैं भी कुछ सिखाने हो, वो लोग हम लोग आपको पूछे कि भाई मोटर कैसे स्टार्ट होती है, मोटर में कैसे कनेक्शन होते हैं, उनको कुछ पता नहीं रहता है मैम। राइट। ओके, एंड द अनदर क्वेश्चन कि हार्दिक, लाइक राइट नाउ द कोविड सिचुएशन, ओके, एंड दिस इज द कोविड सिचुएशन, मोस्ट ऑफ पीपल आर लूजिंग देयर जॉब, दे आर वर्किंग इन अ वेरी लो पे, एंड सो मेनी ड्रास्टिक चेंजेस बिकॉज ऑफ द कोविड राइट नाउ इन दैट करियर सेक्टर, राइट? सो इन दैट सिचुएशन, as per your experience, as you are dealing with the company sector, right? So as per your experience, what you will suggest to our students that they should grab the nearby opportunity quickly in this COVID pandemic, to not go for so far by keeping the safety matters in mind. Yani ki abhi COVID ka situation har kisi chal raha hai na, to bahut sare bachcho ko aisa hai ki bhai hame dur company mein nahi jana hai,
या फिर नसीब है तो आप सजेस्ट करते हो कि उनको नसीब में अपना चाहिए? तो मैम पहले तो ये बता देता हूँ कि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि घर के यहाँ पे जॉब मिलना मिलेगा, तो आपको बाहर अप्लाई करना पड़ेगा, बाहर से आप डेवलप खुद डेवलप होंगे। तो मैं सब लोग को यही बताना चाहता हूँ कि बाहर अप्लाई करेंगे तो सही रहेगा फॉर अनदर स्टेट। राइट। और दूसरा ये बता देता हूँ कि ये सब क्राइसिस जो आते हैं कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो तो प्लान चलाने ही वाली है। हमारा जो ये कोविड पूरा लॉकडाउन था, पूरा 100% कैपेसिटी में प्लान चला है। हाँ, मैन पावर उन्होंने कम कर दिया था, बहुत सारे लोग जैसे हम लोग है उनको वर्क फ्रॉम होम दे दिया था, बट वर्क फ्रॉम होम देने के बाद भी हम लोग प्लान चलाते थे। Exactly. हाँ, और हाँ मैं ये चीज पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ कि अगर इंडस्ट्रियल लाइफ में आते हो तो आपको हॉलीडेज नहीं मिलेगा और आपको ये सब सारी चीजें नहीं सोचना है। कि वहां पे कैसा है कि मान लो ब्रेकडाउन आ गया तो ये नहीं सोचना है कि यार मेरा तो ड्यूटी आवर्स खत्म हो गया, आपको वहां रुक के, क्योंकि वहां पे ब्रेकडाउन आया दैट मीन्स का 4 घंटे का भी हो सकता है, 2 डेज पे लग सकते हैं। मैं मेरा एक्सपीरियंस बताता हूँ, मैं एक ब्रेकडाउन में 3 दिन रहा हूं, उधर स्टे किया हूं कंपनी में ही विद एचओडीज, क्योंकि वो लोग कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं वो आपको सीखना है। तो व्हेन यू स्विच, अगर मान लो आपने स्विच किया अदर प्लांट में और यही प्रॉब्लम सेम प्रॉब्लम वहां पे क्रिएट हुआ तो वो आपको काम लगेगा उधर। ओके, और अगर आप वहां पे वो प्रॉब्लम वहां भी सब वो लोग ने भी वो प्रॉब्लम पहली बार फेस किया होगा और मैं आया हूँ नया वो इंडस्ट्री से, सेकंड इंडस्ट्री से स्विच करके, और मैंने वो प्रॉब्लम मेरे सामने 20 मेरे एक्सपीरियंस में मैंने वो प्रॉब्लम 5 बार सॉल्व कर चुका हूँ, तो वहां पे मेरी स्किल्स काम आएगी और वो प्रॉब्लम को मैं कम टाइम में सॉल्व करूंगा, तो एक एचओडी के ऊपर एक इम्पैक्ट पड़ेगा वहां पे। Very nice and very thoughtful answer, Hardik. और मैं अगर मेरा ऐसा मानना है, मैं वहाँ पे मेरा तो थोड़ा क्रिएटिविटी वाला माइंड है, तो मैं वहाँ पे पूरा मेरे मतलब टाटा स्टील एक है जो लर्निंग सिखाती है, तो मैं क्या करता हूँ वहाँ पे 8 आवर्स मेरा ड्यूटी कंप्लीट होने के बाद घर रूम पे आता हूँ, फिर मैं लंच कर देता हूँ और बाद में मैं वहाँ पे इंस्टीट्यूट में जाता हूँ, वहाँ पे वो लोग सिखाते हैं लिटरली, मतलब प्रैक्टिकल मॉडल्स बनाते हैं और ब्रेकडाउन कैसे सॉल्व करते हैं वहां पे तो सिखाते, तो फील्ड पे हम लोग को दिक्कत नहीं आती है प्रॉब्लम सॉल्व करने में, क्योंकि वो लोग का मेन मोटिव ये रहता है प्रोडक्शन, और प्रोडक्शन कब मिलेगा जब आपका प्लांट कंटिन्यू चालू होगा ब्रेकडाउन विथ लेट ब्रेकडाउन। ओके, तो हम लोग को वहां पे ऐसे ट्रेन करते हैं मैम, और हर इंडस्ट्री में फ्रेशर लोग को ऐसे ही ट्रेन करते हैं, पहले 1 ईयर 2 ईयर में वो लोग इक्विपमेंट का लिटरली इक्विपमेंट के ऊपर हाथ नहीं लगाने देंगे, क्योंकि नए आएंगे गलती से कुछ हो गया लाखों का नुकसान है करोड़ों का नुकसान है मैम, तो वो लोग लिटरली 2 ईयर तक वो लोग प्रोबेशन पीरियड के अंदर रखते हैं और वहां से आपको सब चीज ग्रैप करनी है, वो खुद के ऊपर है मैम। गवर्नमेंट जॉब में मैम क्या रहता है कि एक पर्टिकुलर काम ही रहता है, वही आपको डेली करना है, वही डेली करना है, उस पर ही आपको डेली काम करना है, वो फिक्स है। तो मैं वही बताता हूँ, और दूसरा चीज ये बता रहा हूँ कि पागलों की तरह मान लो हम लोग फ्रेंड सर्कल है, तो फ्रेंड्स बाद में मैटर नहीं करते, अपना सेल्फ देखना है कि फ्रेंड यहाँ जा रहा है वहां जा रहा है, वो सब छोड़ो, वो कहीं पे भी जाए, आप अपना खुद का माइंड सेट लेके जाओ कि मेरे को इधर ही जाना है तो उधर ही जाना है, भले उससे पहले उसका जॉब लग गया हो, वो सब नहीं सोचना है। Excellent answer given, Hardik. Actually, students having mentality कि मेरा दोस्त वहां पे गया है ना तो मुझे वहां पे जाना है, वो नहीं। हाँ, तो इसमें मैम मेरा सबसे बड़ा रोल है मेरे फादर का मैम, वो भी इंडस्ट्रियल प्लांट से, तो उन्होंने मेरे को पहले से बता दिया था सारा चीज क्या क्या होने वाला है, तो मैं उसके हिसाब से मैंने पूरा माइंड सेट कर लिया था, तो मेरे को स्टील इंडस्ट्री में ही जाना है, उसके अकॉर्डिंग ही मैं मेरा जो बी कंप्लीट हुआ उसके बाद मैं एक लिस्ट आउट बनाया था कि कौन कौन सी स्टील इंडस्ट्री है, और उन्होंने बोला था कि प्रोजेक्ट कहाँ कहाँ लगने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने सर्चिंग करना स्टार्ट किया, तो उसके बेसिस मैंने आई थिंक हार्डली 4 कंपनियों में एप्लीकेशन डाली थी मैम,
एसआर स्टील थी, अपना टाटा स्टील था, भूषण स्टील था, देन इंडियन स्टील था, ये चार स्टील सेक्टर में मैं डाला था, उसमें से मेरे को यहाँ अपॉर्चुनिटी मिला था। हार्दिक सॉरी टू इंटरप्ट यू, एक्चुअली वी सीकिंग योर सपोर्ट फॉर योर जूनियर फंडिंग बिकॉज़ यू आर आवर एनिमी, सो वी सीकिंग योर सपोर्ट दैट एट वेयर एवर प्लेस यू अप्लाइड। ओके, सो शेयर योर डिटेल विद तेजस सर एंड प्लीज एंड हार्दिक इज देयर एनी अपॉर्चुनिटी वैकेंसी एट योर फर्म, देन प्लीज यू स्टे कनेक्टेड विद तेजस सर सो आवर स्टूडेंट्स कैन गेट बेनिफिटेड। एंड वन मोर क्वेश्चन आई वांट टू आस्क, as you are alumni, so we are we want to know from you, so your junior can learn from your experience. If you completed your graduation, okay, so yes. What is the need of higher education after your graduation, and in company sector, is it compulsory to go for higher education after graduation? Please you clarify on that, because बहुत सारे बच्चों के दिमाग में क्या होता है, they are not very clear. उनका ऐसा है कि अभी मैडम मास्टर करना है, ये करना है, वो करना है, राइट? नहीं, तो अगर आप कंपनी सेक्टर सिलेक्ट करते हो, है ना, कि जहाँ पे स्पेसिफिक आपको पता है कि ये काम करना है, तो इफ यू कैन डू दैट वर्क आफ्टर योर सडन ग्रेजुएशन, सो व्हाई यू हैव टू गो फॉर मास्टर, एंड इफ योर गोल इज वेरी क्लियर टू गो इन टीचिंग, देन व्हाई यू आर वेस्टिंग टाइम इन कंपनीज एंड एवरीथिंग एंड नॉट गोइंग फॉर मास्टर स्टडी इन अ फर्स्ट प्रायोरिटी। So please you focus on that both the points so student can get the idea. Okay. They have to go for company directly after B or they have to go for higher education. Okay. So जिसको भी मतलब ये है कि मान लो higher education लिया तो सिर्फ इतना changes है, salary पे change आएगा, बस एक salary sector पे change आएगा कि थोड़ा higher education है तो उसको उस एक उसके रिगार्डिंग कंपनी का जो स्ट्रक्चर होगा कि हाँ ये हायर करके एमई करके आया तो उसके रिगार्डिंग उसको एमटी का पोस्ट मिलता है, मैनेजमेंट ट्रेनी, तो उसका सैलरी स्ट्रक्चर उसके अकॉर्डिंग होगा। सो और दूसरा ये बता देता हूँ कि सब लोग बाहर जाते हैं मास्टर्स करने, सो मेरा तो मानना है कि मास्टर करके करते तो टीचिंग फील्ड में जाना चाहिए मास्टर्स करके, और इंडस्ट्री में मास्टर्स करके आप इतना ही है कि आपका एक पर्टिकुलर एक ग्रोथ आएगा। जो मान लो अभी मैं जूनियर मैनेजर हूँ, जूनियर मैनेजर के बाद मैं असिस्टेंट मैनेजर बनूंगा, डिप्यूटी बनूंगा, और मैं मैनेजर बन गया, अबव मैनेजर के बाद मुझे वो चाहिए वो डिग्री के, उसके बाद ही मेरे को वो मिल सकता है। तो अदरवाइज मेरा मानना तो नहीं है कि इनफ है, बी कर दिया इनफ है, बिकॉज़ वहाँ पे हाँ। और एक ये भी है, अगर आप किसी कंपनी में हो और आपका ग्रोथ अच्छा हो, आपका वर्किंग स्टाइल अच्छा हो एंड यू आर कमिटेड टू योर वर्क, सो मेनी कंपनीज आर ऑफरिंग यू फ्रॉम दैट साइड रिगार्डिंग फर्दर स्टडीज। कुछ कंपनी में ऐसा भी है कि अगर आपका वर्क स्टाइल और आपका ग्रोथ अच्छा है तो कुछ कंपनी भी आपको हायर स्टडीज के लिए वही आपको शायद स्पॉन्सर करती है या फिर शायद आपको पार्ट टाइम या फिर कुछ के लिए हेल्प तो करती है, ऐसा भी कुछ है ना? यस मैम, अगर मेरा बता दूं तो मेरे को टाटा स्टील ने मैं एज अ फ्रेशर आया था तो मुझे ट्रेनिंग के लिए भेजे थे ये लोग, बेंगलोर भेजे थे, तो मतलब हायर स्टडीज के नहीं, बट जो उनकी रिक्वायरमेंट है कि प्लांट में ये चीज आनी चाहिए तो उसके रिगार्डिंग ही वो लोग बेस्ट है। यस यस एक्सेलेंट हार्दिक, यानी कि मुझे बच्चों के टाइप, मुझे बच्चों की ओर से जो कि क्वेश्चन कर रहे थे दैट आई डिड विद यू फाइव बिकॉज़ ऑफ ओके यू स्टूडेंट काम आउट, सो डियर स्टूडेंट दैट हार्दिक विद अस, ही इज योर सीनियर इन अ रेपुटेड फर्म विद अ रेपुटेड पोस्ट, so please take benefit by interacting with him directly, right? आपके alumni है so they are like our family member, so जैसे हम हमारे family में जैसे बात करते हैं what problems we have, what confusion we have in our mind, so please be clearly discuss with him, this is the right platform and right opportunity, so utilize it and ask maximum question to Hardik so you can get benefit. अरे पूछो यार, मैं तो छुट्टी लेके बैठा हूँ आज। सर मे आई? यस
आप एक ही हो क्या? इधर तो मेरे को बहुत सारे लोग दिख रहे हैं। हेलो सबकी तरफ से मैं ही पूछ रही हूँ। हेलो हरी, हाँ हाँ हरी, कमेंट में एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा है कि अपार्ट फ्रॉम टेक्निकल स्किल एंड सॉफ्टवेयर स्किल, व्हाट अदर स्किल दैट एक्चुअली रिक्वायर बाय द इंटरव्यू? बेसिक स्किल्स तो आपकी ये होनी चाहिए कि मैं क्या बताऊं सर उसके बारे में कि सर सारी इंडस्ट्री अगर एज अ टेक्निकल फील्ड में हो आप तो वो लोग पीएलसी के ऊपर ही वर्क करते हैं सर, फुल्ली पीएलसी के ऊपर काम करते हैं। तो सॉफ्टवेयर के बारे में आपको पता ही होना चाहिए क्योंकि सॉफ्टवेयर में ही आप प्रोग्रामिंग करने वाले हो, लैडर लॉजिक उसमें ही बना ले हो। आप हार्ड वायरिंग तो कर लेंगे सर फील्ड में जाके, बट उसको चलाएगा कौन? सॉफ्टवेयर ही चलाएगा। अगर आपने मतलब पीएलसी ऐसी चीज है सॉफ्टवेयर में आप जो करेंगे ना वो वहां पर ऑपरेट हो जाएगी। ये मेरे साथ एक इंसिडेंट शेयर करना चाहता हूँ सर। अभी इसमें क्या होता है, मैंने एक लैडर बनाया था, मैंने एक प्रोग्राम बनाया था, तो उसमें क्या हुआ, मैंने जो आउटपुट यूज किया था वही आउटपुट मेरे दूसरे कलीग्स ने सेम आउटपुट यूज किया था, बट वहां मैंने टैग डिफाइन नहीं किया था, नहीं उसने टैग डिफाइन किया था, दोनों ने सेम आउटपुट डिसाइड कर लिए। ओके, नहीं उसने टैग डिफाइन किया, नहीं मैंने टैग डिफाइन किया, तो वहां पे क्या हो गया, मैंने जो लेटर बनाया उसमें मैंने वो आउटपुट डाल दिया, उसने जो बनाया, तो जब मैं वो आउटपुट चेक करने गया तो वही चीज दो ऑपरेट हो गई, मतलब एक साइड लाइन रनिंग हो गया और दूसरे साइड जो मैं चीज लाया था, मैंने जो प्रोग्राम बनाया था सिलेंडर इन आउट के लिए, तो वो सिलेंडर इन आ गया और लाइन रनिंग हो गई सर, तो वहां पे एक एक्सीडेंट होने का चांस हुआ था। तो वहां पे मैंने ये चीज सीखी है कि अगर आपको प्रॉपर टैगिंग करना चाहिए वहां पे, और अगर आपने वहां पे टैग किया तो वहां पे स्पेसिफिकली मेंशन करो कि मैंने ये टैग किसके लिए यूज किया, इफ यू यूज इट फॉर इन ऑपरेशन, इफ यू यूज इट फॉर आउट ऑपरेशन, दैट्स इट। थैंक यू। हां यस स्तुति, एनी अदर क्वेश्चंस? आई वाज ट्राइंग टू आस्क हिम। और सर हेलो हेलो एक सेकंड, और सारी इंडस्ट्री एमसीसी करती है तो वहां पे आपको ये स्किल्स होनी चाहिए कंट्रोलिंग लॉजिक के ऊपर। और मेन इंपॉर्टेंट थिंग जो मैं अभी बोला नहीं, सारी इंडस्ट्री में आपको इलेक्ट्रिकल ड्राइंग्स सिखाया नहीं, मतलब हर इंस्टीट्यूट आपको इलेक्ट्रिकल ड्राइंग सिखाती नहीं है, बट इंडस्ट्री में इलेक्ट्रिकल ड्राइंग से आप बहुत कुछ कर सकते हो और सारे चीज इलेक्ट्रिकल ड्राइंग से ही पढ़ते हैं। तो मैं आपको मेरे कंपनी का अगर आपने रिज्यूमे में लिख दिया ना कि यू मस्ट हैव सम नॉलेज अबाउट हाउ टू रीड इलेक्ट्रिकल ड्राइंग, तो इलेक्ट्रिकल ड्राइंग के तो वो आपको वहां पे सिलेक्शन होने का चांसेस आपका बहुत है, क्योंकि कोई भी जीटीयू से आया हुआ लड़का और एनआईटी आईआईटी कोई ये सारी बात जानता नहीं है कि ड्राइंग कैसे पढ़ते। तो मैं आपको एक पीडीएफ फाइल शेयर करूंगा जो यहाँ की एक मशीन की होगी, उसको आप इलेक्ट्रिकल ड्राइंग पढ़ना, मैं आपको एक लेक्चर में आपको सिखाऊंगा कैसे इलेक्ट्रिकल ड्राइंग पढ़ते हैं, क्योंकि सारा ड्राइंग एक ही पेज में तो आता नहीं है, वो लोग पेज को डिस्ट्रीब्यूट करते जाते हैं और वो पेज हमको कैसे रिवर्ट करना है, कैसे घुमाना है, वो सीखना है, क्योंकि वहां पे प्रॉब्लम जब आती है तो वो लोग इलेक्ट्रिकल ड्राइंग को पहले पकड़ते हैं। अगर आपने इलेक्ट्रिकल ड्राइंग एकदम सही से रीड कर दिया तो आप प्रॉब्लम के पास पहुंच जाएंगे, भले आपको कुछ भी आता नहीं हो, कुछ भी आता नहीं हो। So, Hardik, is it possible on some other day can you give our student expert talk how to read that drawing likewise? What, ma'am? Hello. Hardik, is it possible some other day we can arrange one expert talk of yours in your free time? Ma'am, your voice is not clear, so I am not clear. Hello, Hardik. Yes, sir. हार्दिक, रमेंद्री मैडम ये पूछ रहे हैं कि अभी जो आपने बताया इलेक्ट्रिकल ड्राइंग पढ़ना बहुत जरूरी है, मैडम ये कह रहे हैं कि किसी और दिन आपका ही एक एक्सपर्ट लेक्चर ऑन इलेक्ट्रिकल ड्राइंग अगर पॉसिबल हो तो क्या अरेंज कर सकते हैं हम लोग? सर मैं तो बोलूं कि एक पीएलसी के बारे में थोड़ा मैं बता सकता हूँ इन लोग को एक लेक्चर, उसके बारे में अटेम्प्ट करो तो मैं उसमें पीएलसी का जो मेरे को आता है तो मेरा नॉलेज शेयर करूंगा पीएलसी के बारे में, और दूसरा इलेक्ट्रिकल ड्राइंग को कैसे पढ़ना है, और आपको इलेक्ट्रिकल के सारे सिंबल्स पता होने चाहिए। ओके हाँ,
क्योंकि सर एनी अदर क्वेश्चन सर मैं इतना सिखा हूँ कि इंडस्ट्री में कैसे ये लोग काम करते हैं, इंडस्ट्री में सारी चीज ये लोग टेक्निकल स्किल के ऊपर काम करते हैं, मतलब बहुत क्वेश्चन आंसरिंग करते हैं सर। मतलब मान लो एक एमसीबी है, ठीक है, अभी और सब स्टैंडर्ड पे काम करते हैं, जैसे हम लोग पढ़े थे ना IEEE स्टैंडर्ड, IEC स्टैंडर्ड, तो वो लोग ये सारे स्टैंडर्ड पे, जैसे एक एमसीबी है तो उसमें इनपुट कहाँ से देना चाहिए और कहाँ से लोड कनेक्ट करना चाहिए। हम लोग क्या करेंगे, अभी कुछ पढ़ते नहीं है तो मान लो मैंने फेस में कभी भी कहीं पे भी लगा सकता हूँ। अगर मैं स्टैंडर्ड पढ़ के आया हूँ ना, तो एमसीबी के ऊपर एक पर्टिकुलर सिंबल रहता है सर, जब उसमें कॉन्टेक्ट बनाते हैं ना तो नीचे उसमें क्रॉस मार्क रहता है, तो वहां पे अपने को इनपुट डालना है और जो जहां पे क्रॉस मार्क रहता नहीं है वहां पे अपने को लोड कनेक्ट करना है। तो इंडस्ट्री में वो लोग सारी चीज ऑब्जर्व करती है, जैसे कि उसपे देखा रहता है C10, तो वो सारी चीज वो लोग पूछते हैं कि ये इसका मीनिंग क्या है। और वो लोग ऐसा नहीं है कि वहां पे शॉर्ट फॉर्म में जाते हैं, वहां पे सारे का लॉन्ग फॉर्म पता होना चाहिए। महाला तुसार, महाला तुसार इज आस्किंग सम क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स। महाला तुसार डायरेक्टली आस्क द क्वेश्चन टू मिस्टर हार्दिक। सर महाजन तुसार, as we have not had any interview experience that along with technical skill and soft skill, that I have already which other skill interviewers crucial in candidate as your viewpoint. Okay. Hardik already explained you this answer. Okay, so nice question, Trushar. So आपने ये पूछा है कि टेक्निकल स्किल्स और सॉफ्टवेयर स्किल्स में क्या चाहिए, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि इंडस्ट्री जो यूज करती है वो सीमेंस तो S7 300 and 400 यूज करती है, तो आपको उसके बारे में पता होना चाहिए। और दूसरा सॉफ्टवेयर जो यूज करते हैं सीमेटिक मैनेजर S7 400, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अनदर टेक्निकल स्किल्स तो वो आपको उधर आके ही सारा सीखना मिलता है। ओके, एनी स्टूडेंट एनी क्वेश्चन? और हाँ, और मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग्स, ड्राइव के बारे में पता होना चाहिए। हाँ, पर ये मत लिखना इंटरव्यू के आई एम हैविंग अ नॉलेज ऑफ ड्राइव। अगर ये लिख दिया तो इंटरव्यूअर ड्राइव के रिगार्डिंग बहुत क्वेश्चन आंसरिंग करेंगे। ड्राइव के बारे में जानना है तो उसमें क्या क्या कार्ड्स होते हैं, कंट्रोल्स कार्ड होते हैं, टॉर्क मॉड्यूल कार्ड होते हैं, पावर फैक्टर कार्ड होते हैं, ये सारे कार्ड के बारे में, पर्टिकुलर कार्ड के बारे में आप लिखिए कि मेरे को पर्टिकुलर ये ड्राइव के बारे में जानना है। और हाँ, ड्राइव के बारे में जानना है तब भी आपको कंट्रोल जानना पड़ेगा, क्योंकि विदाउट कंट्रोल कोई चीज चलती नहीं है। तो ये स्किल्स पहले होनी चाहिए कि एटलीस्ट कंट्रोल पे ग्रिप होनी चाहिए। NONC कैसे यूज करना है सर्किट के अंदर, ये स्किल्स तो होनी ही चाहिए। मतलब वो आप कैसे प्रैक्टिस करो बताओ, वो मैं जनक सर से थोड़ा बहुत सीखा हूं। आप सर्किट्स बनाइए, सर्किट को रीड करिए कि ये रिले पिकअप कब होगी, जब ये कॉन्ट्रेक्टर पिकअप कराऊंगा, ये एनओ में जब प्रेस करूंगा। तो आप जनक सर क्या करते थे, डेली कुछ ना कुछ सर्किट बनाते रहते थे। तो मेरे को वहां से उन्होंने ये दिया था कि हाँ, सर्किट एक इंपॉर्टेंट चीज है, वो आप बनाइए। मतलब कैसे बनाना है, मान लो कि आप कैसे अपने आप को क्वेश्चन करिए, जैसे एक बल्ब है, एक बल्ब है, वो बल्ब को आपको कितनी तरह कैसे चलाना है, उसका एक कंट्रोल बनाए, उसका सर्किट बनाए। एक मोटर है, आपको कैसे स्टार्ट करना है, वो स्टार डेल्टा स्टार्टर जो आपने यहाँ पे हेलो एम आई ऑडिबल टू हेलो यस सर हाँ audible. जैसे जैसे आपने स्टार डेल्टा स्टार्टर बनाया GTU में कंट्रोलिंग, जो यहाँ जैसे ही GTU वाले आते हैं ना, तो मैं उनसे एक ही क्वेश्चन पूछता हूँ कि मेरे को एक आप कंट्रोल लॉजिक बनाया स्टार डेटा स्टार्टर का। वो लोग लिटरली नहीं बना पाते, और वो जो बना पाएंगे ना, वो लोग जो रट के आए होंगे वहां से वो पूरा ड्रॉ कर देंगे, तो मैं वहां से पकड़ लेता हूँ। क्योंकि फिर मैं उनको पूछता हूँ उसमें जो जो कंपोनेंट है ना, वो आपको पता होना चाहिए क्यों यूज किया है। इंडस्ट्री में वो लोग वही क्वेश्चन पूछते हैं, क्यों ये इक्विपमेंट की यूज किया, कोई अदर इक्विपमेंट यूज नहीं कर सकते थे, क्यों यही टाइमर लगाया, क्यों ऑन डिले टाइमर लगाया। तो आपको एटलीस्ट चार चीजें पता होनी चाहिए। पहले NONC कैसे यूज करना है सर्किट के अंदर, दूसरा सेंसर्स के बारे में पता होना चाहिए। सेंसर्स चार टाइप के, इधर हर इंडस्ट्री चार टाइप के सेंसर्स यूज करती है, ठीक है, NPN, PNP और स्टील प्लांट है, तो वो लोग नॉर्मली चार टाइप की प्रॉक्सिया यूज करती है। पहली
कैपेसिटिव इंडक्टिव एंड यूनिवर्सल प्रॉक्सी। यूनिवर्सल प्रॉक्सी में आप एनओएनसी एलिमेंट होते हैं तो आप कहीं से भी कुछ भी कॉन्टेक्स्ट से आप कंट्रोल लॉजिक बना सकते हैं। दूसरा लिमिट स्विचेस यूज करती है और तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि रिले क्या काम करती है। अभी मैं आपको इसमें से क्वेश्चन पूछ लूं कि रिले आप ही बता दो रिले क्या काम करती है। हेलो एनी स्टूडेंट टेल मी अबाउट द व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द रिले। अरे बताओ यार वो तो 5-6 पेज का चैप्टर था रिले का। तो ओके तो त्रु सर आपने मुझे क्वेश्चन किया था ना इधर कि क्या टेक्निकल स्किल्स चाहिए। हेलो और थोड़ा बहुत मैं अभी ये पूछना चाहता हूँ स्टार डेल्टा स्टार्टर के बारे में थोड़ा बहुत मुझे बताइए। हार्दिक आंसर इज देयर फ्रॉम आशीष तरसारिया। ओके ओके एक सेकंड आशीष लास्ट हार्दिक एक सेकंड रिले कंट्रोल वन इलेक्ट्रिकल सर्किट बाय ओपनिंग एंड क्लोजिंग कॉन्टैक्ट इन अनदर सर्किट। ओके सो आपने इधर लिखा है टू मेक एंड ब्रेक द सर्किट। ओके तो थर्मल रिले क्या काम करती है फिर। और दूसरा ये बताया कैसे मेक एंड ब्रेक कैसे करेगा कॉन्टेक्ट कैसे मेक एंड ब्रेक करता है। अपने आप तो हो नहीं जाएगा वो मेक एंड ब्रेक। किसी ने लिखा है रिलेज आर इलेक्ट्रोमैकेनिकल स्विच। सॉरी ब्रो थोड़ा सा मैं मेरा टेक्निकली वर्ड बता देता हूं टेक्निकल वे में क्या बोलना है। रिले इसीलिए यूज करते हैं कि उसमें पोटेंशियल फ्री कॉन्टेक्ट होता है। ओके ये हो गया टेक्निकल वर्ड। जनक सर हाँ बराबर है ना। हाँ ठीक है ओके आई थिंक इट इज वेरी टफ टू अंडरस्टैंड द इंडस्ट्रियल वर्ड्स एंड एक्सेट्रा राइट नाउ दोज द स्टूडेंट्स आर गिविंग द आंसर्स आर आई थिंक करेक्ट बट सर नहीं अभी मान लो सर अभी उनको मैं एक रिले दिया और 24 वोल्ट का कॉन्टेक्टर दिया सर क्या करेंगे वो लोग। और बगल में मेरे पास 230 का कॉन्टेक्टर है देन यस यू आर राइट। हाँ सर उड़ा देंगे वो लोग उड़ा देंगे बिकॉज दे डोंट हैव एनी प्रैक्टिकल नॉलेज राइट नाउ दैट यस सर। तो वही मैं उन लोग को बताना चाहता हूँ कि जो फोर्थ ईयर और थर्ड ईयर के स्टूडेंट है वो ये सब छोड़ दो ये जो बुक्स वगैरह वो ठीक है मार्क्स ऑब्टेन कर लिया बट प्रैक्टिकल वीडियो देखो कैसे कंट्रोल बनता है। और ठीक है स्तुतिनाथ ओके थर्मल रिले इज नॉट यूज इन शॉर्ट सर्किट कंडीशन क्यों। हेलो यस स्तुति आर यू ऑडिबल। आपने लिखा है थर्मल रिले एम आई ऑडिबल। आप समझा सकते हो थर्मल रिले कैसे काम करती है पहले। रिले लो वोल्टेज पे यूज होता है इंडक्शन मोटर पे स्क्विरल केज में। नहीं वो मैं थर्मल ओवरऑल रिले ही क्यों लगाया उधर में रिले तो बहुत टाइप की आती है सेफ्टी रिले है थर्मल है प्रोटेक्टिव रिले बहुत सारी रिले के टाइप है मैकेनिकल बेस्ड रिले थर्मल ही क्यों लगाया वो भी स्टार डेटा स्टार्टर में थर्मल ही क्यों लगाया।
क्योंकि सर वो 6 to 7 times फुल लोड करंट देती है. नहीं नहीं, रिले थोड़ी फुल लोड करंट देगी. रिले का काम क्या है? रिले थोड़ी फुल लोड करंट दे रही है. थर्मल रिले, थर्मल रिले थोड़ी फुल लोड कर. थर्मल रिले में ऐसी क्या चीज है जो कॉन्टेक्ट को मेक एंड ब्रेक करवा रही है? बस इतना ही पूछना चाहता हूँ. इंटरव्यूअर यही पूछ लेगा. बायमेटेलिक स्ट्रिप. सर आप प्लीज क्वेश्चन रिपीट करेंगे. हार्दिक प्लीज रिपीट द क्वेश्चन. हेलो, आर यू ऑडिबल हार्दिक? वन स्टूडेंट इज ऑलरेडी गिविंग द आंसर. तेजस. यस सर. Network problem is there. Problem. Yes. Okay. Sorry. Yeah, answer is there. Yeah. Nitesh Rathod. Hello, Nitesh. Yes, Nitesh Rathod. Yes, sir. Bhai, tu diploma kiya hai? Yes, sir. सही है, सही है. नहीं, ये सही है. अभी तू ये शेयर कर सकता है कि उधर जो थर्मल ओवरलोड रिले है उसको मैं हटा के दूसरा रिले लगा सकता हूं उधर? यस सर. कौन सा लगाऊंगा सर? ओवरलोड रे. ठीक है, आंसर पढ़ा ही है तो मैं थोड़ा इधर कार्य के बारे में थोड़ा बहुत बता सकता है तो मैं थोड़ा देना चाह रहा हूँ. स्टार्टर स्टार्टर के बारे में बता. अभी मान ले मेरे पास मेरे को ये नहीं जाना स्टार्टर स्टार्टर यूज करते वो सब कोई पूछने वाला. मेरे पास दो मोटर है, एक एक मोटर नया है, एक मोटर पुराना है. तो मैं दोनों को, ये नया और पुराना मोटर है उसको मैं दोनों को स्टार्ट डेटा से चला सकता हूं? हेलो सर, नो आइडिया सर. ओके, तो मतलब बेसिकली क्या करते हो स्टार्ट डेटा में वो बता. मैं बताता हूं, मैं समझाता हूं. सर सार में तीन पॉइंट होते हैं, आर वाई बी और डेल्टा में चार पॉइंट होते हैं, न्यूट्रल भी होता है. किसमें किसमें? डेल्टा में स्टार में चार पॉइंट होते हैं, न्यूट्रल होता है और आर वाई बी. ओके, तो नहीं यार, रॉन्ग है. मेरे को कोई थोड़ा थोड़ा एक टॉपिक ये स्टार डेल्टा के बारे में ही पकड़ते. कोई और है जो बता सकता है स्टार डेल्टा के बारे में? जनक सर. मैं बताऊं? हाँ सर. सर थोड़ू चालू करे, थोड़ू मने पण थोड़ू सेल्स खबर पड़े कोई नव के एडिशन हो. इनिशियली जे मोटर जे छे कनेक्टेड. सर पहला तो उबर है. मैं जे पहला जे क्वेश्चन कही रो कि मारी पासे बे मोटर छे, एक नवी छे अने एक एकदम जूनी मोटर छे, बराबर. किलोवाट रेटिंग हमने मैटर नहीं करतो, बे मोटर छे. तो तमे बन्ने ने स्टार डेल्टा में चलावी सकसो? तमारो शु विचार छे? सर आटलू तो नहीं विचारो. हेलो. हाँ सर. योर वॉइस इज नॉट देयर. वंस अगेन रिपीट द क्वेश्चन. सर मारी पासे बे मोटर छे,
એક એકદમ નવી આવી છે અત્યારે અને એક જૂની છે, તો મારે હવે એને સ્ટાર ડેલ્ટાથી ચલાવી છે, તો હું બંને મોટર ને ચલાવી શકું કે નહીં ચલાવી શકું? કોઈ મોટર ને જ ચલાવી શકું. ચલાવી શકાય, નો પ્રોબ્લેમ. મતલબ મારી નવી મોટર છે. હા હા સર, અનટિલ ધ કન્સ્ટ્રક્શન ડિફરન્સ ઇઝ ધેર, સમથિંગ ઇઝ ધેર, ધ ન્યુ મોટર્સ આર કંટ્રોલેબલ મોટર એટસેટ્રા એટસેટ્રા. નહીં નહીં સર, કોઈ કોઈ કોન્ફિગરેશન નથી, બંને સેમ જ છે. એક બટ એક નવી છે ને એક જૂની છે. યસ, વાય નોટ? પણ તો સર મેં સેમાં ચલાવું, સ્ટારમાં ચલાવું સારું કે ડેલ્ટામાં ચલાવું સારું? નહીં, વોટ ઇઝ ધ પર્પઝ ઓફ સ્ટાર ડેલ્ટા સ્ટાર્ટર? નહીં નહીં, મને ખાલી મોટર મોટર મોટરની ટ્રાયલ લેવી છે, બસ મોટરની ટ્રાયલ લેવી છે. મોટર ને તો વોલ્ટેજ સરખા મળે એમ? વોલ્ટેજ કેટલો, કેટલા વોલ્ટેજ મળશે સ્ટાર માં અગર મેં ચલાવી તો? 440 કેવી રીતના મળ્યા હતા? તમે થોડુંક એક્સપ્લેન કરો સ્ટાર ડેટા. અવાજ આવે છે હાર્દિક? We can arrange one expert talk with you, okay? So we will, sir, I am always ready, sir. We want to now to conclude this session, okay? We will create in future for the expert talk. But aur sir main in log ko ye last mein jo topic clear karna chahta hu ke thode basic strong, mere bhi basic strong nahi the, but jaise industry mein aaya, industry ne mere ko bahut kuch basic strong karwa diya. Ab main yahan pe capable hu ke main interview le sakta hu sir. Okay, okay. Ha, okay, okay. So any question if student? Aur sir main jo aap sir main tumne se na the thodi details aapi deis ek electrical drawing ni, હું પીડીએફ સેન્ડ કરી દઈશ મારું. અહીંયા જો કોઈ બી એક ડ્રોઈંગ, નોર્મલ ડ્રોઈંગ હશે, એને કેવી રીતના રીડ કરાવવું એ પછી આપણે એક નેક્સ્ટ સેશન કરીશું. તો હું પીડીએફ મોકલી આપીશ. પછી કે ઓનલાઈન ઓનલાઈન કોર્સ કયા કયા છે જે પીએલસી શીખવાડે છે અને સોફ્ટવેર શીખવાડે છે, અને સેકન્ડ કે કઈ કઈ ઇન્ડસ્ટ્રીમાં અત્યારે રિસન્ટલી જોબ ઓપોર્ચ્યુનિટી ક્રિએટ થવાની છે. ઓકે ઓકે, તો હું એ કે અને મેં બે ત્રણ એચઆર ના કોન્ટેક્ટ નંબર આપી દઈશ, તો એ તમને ગાઈડ કરશે. ઓકે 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 ઓકે. આઈ વુડ લાઈક ટુ થેન્ક અવર ગેસ્ટ ઓર મિસ્ટર હાર્દિક પરમાર ફોર ધ એનલાઇટિંગ અસ વિથ ધેર નોલેજ. ટુડેસ ટોક વોઝ ફુલ ઓફ ધ નોલેજ એન્ડ ઇન્ટરેસ્ટિંગ થિંગ્સ. આઈ ઇટ ગીવ ડીપ ઇનસાઇડ ઇન ટુ ધ ટોપિક એન્ડ ઓલ્સો રિલેવન્ટ સમ ઇન્ટરેસ્ટિંગ ફેક્ટ. સો આઈ થેન્ક યુ ટુ મિસ્ટર હાર્દિક પરમાર ફોર ગિવિંગ ધ સચ અ information to our student, and it is very helpful to our students. Okay, so we will sir તમે છે ને તે હું તમને એક ટોપિક આપી દઈશ કે ઇન્ડસ્ટ્રી માં જે જે વસ્તુ શીખવાનું છે ને એના પર આપણે અલગ અલગ, મતલબ માની લો કે જે સ્ટાર્ટર્સ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે તો એના પર આપણે એક લેક્ચર લઈશું સર. એના પર હું શીખવાડીશ બધું કે ટેકનિકલી કેવી રીતના વર્ક કરે છે બધી વસ્તુ. ઓકે ઓકે, થેન્ક યુ. યોર ક્વેશ્ચન આન્સર ઇઝ આઈ થિંક બોથ ધ મોટર કેન બી રન ઇન અ સ્ટાર ડેલ્ટા સ્ટાર્ટર, but you have to run the motor in star only, because nahi sir delta mein bhi chala sakta hu main. ha, lekin purani motor jo hogi to uska insulation jo hai wo purana ho gaya to voltage stress handle karne mein usko takleef padega.
तो पुरानी मोटर है उसका इंसुलेशन थोड़ा पुराना हो गया, तो उसका जो मोटर में पहला तो कोई नेम प्लेट नहीं, मोटर में कोई पण जातनु टैगिंग नहीं, तो तमे पहला एज अ इंजीनियर त्यां गया तमे केवी रीतना डिसाइड करशो के मारा केवी रीतना कनेक्शन अने फील्ड थी मारा 6 वायर आवे छे नीके तोण यस तो पहली समिंग समिंग पोलारिटी अने सबट्रैक्टिंग पोलारिटी वाली जे थियरी छे ने કે તમે કોઈ એક વાઇન્ડિંગ ને 230 વોલ્ટ આપીને પછી તમે પોલારિટી ફાઇન્ડ કરી શકો કયો આર છે કયો વાય છે કયો બી છે ઇઝીલી યુ કેન ફાઇન્ડ આઉટ ઓલ ધ 6 ટર્મિનલ્સ એન્ડ યુ કેન કનેક્ટ ધેમ એકોર્ડિંગ ટુ યોર રિક્વાયરમેન્ટ આઈધર ઇટ ઇઝ ઇન ડેલ્ટા ઓર સ્ટાર સર તો હા સર રાઈટ છે અને સર માની લો કે એ સ્વિચિંગ કયા બેઝિસ પર થાય છે સ્ટાર થી ડેલ્ટા માં સ્વિચિસ કયા બેઝિસ પર કરાવો છો ઓટો છે ને આપણું તો એક વાર મેં બટન દબાઈ દીધું સ્ટાર અને પછી સ્વિચ થાય છે તો એ કયા મેં અંદર સર્કિટમાં એવું કયું ઇક્વિપમેન્ટ એડ કર્યું છે જે એને સ્ટાર ટુ ડેલ્ટામાં કન્વર્ટ કરે છે ટાઈમર કયું ટાઈમર સર ડીલે ટાઈમર પર કયું ડીલે સર ડીલે ટાઈમર બે ટાઈપના આવે ને સર સર થર્મલ ડીલે મેબી થર્મલ ડીલે ટાઈમર હા થર્મલ ડીલે ટાઈમર મેબી નહીં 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 થર્મલ ડિલે ટાઈમર ખાલી બે ટાઈપના જ આવે છે તો એ પણ એ તો મને નથી ખબર હાર્દિક સર ટાઈમર બે ટાઈપના આવે છે ઓફ ડિલે અને ઓન ડિલે હા તો ઓન મીન્સ ઓન ડિલે સર તમે હા ઓન ડિલે તો ત્યાં એક સ્પેસિફિકેશન હા તો ઓન ડિલે છે ધેટ મીન્સ નામ જ એને કહી દીધું ઓન અને ડિલે મતલબ થોડો ટાઈમ રહેશે પછી ઓન થશે હા એટલે એટલે ઓન થાય પછી એનો ડિલે ટાઈમર ચાલુ થાય અને પછી એ ગિવ ઓન કમાન્ડ આપશે ટાઈમ પર હા હા તો તો આ બધી ટર્મ હોય છે સર ઇન્ડસ્ટ્રીમાં યસ વેરી ગુડ આઈ એમ ઓલસો વેરી હેપી ફ્રોમ યોર ઇન્ટરેક્શન સર એક સેશન રાખીશું યસ યોર શ્યોર ઓકે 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 વન્સ અગેન આઈ વુડ લાઈક ટુ થેન્ક મિસ્ટર હાર્દિક પરમાર ફોર ટેકિંગ આઉટ ટાઈમ for their busy schedule and enlightening us with the knowledge and thank sir, you so much principal sir, sir and Damayanti madam for giving the permission for organize this type of talk also thank sir, you all the students present here for paying your attention and learning I would end my speech thank you okay sir ane pehla to aaj amari raja chhe sir raja lideli chhe etle koi time waste nahi thiyo sir ના ના પણ તું ઓલરેડી હોલીડે તું લીધું છે એના માટે થેન્ક યુ ફોર ધ અટેન્ડિંગ ધીસ ટાઈપ ઓફ ટોક ઓકે સર થેન્ક યુ સર થેન્ક યુ ઓકે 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 સર